जय हिंद दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल फार्मा नॉलेज में। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बेहतरीन सस्पेंशन जिसका नाम है CZ एंड कोल्ड। CZ एंड कोल्ड किस कंडीशन में दिया जाता है, इसकी डोज क्या होती है, ये कितनी MRP में मिल जाता है, इसके साइड इफ़ेक्ट क्या हैं, इन्हीं सब चीज़ों के बारे में हम आपको आज विस्तार से बताएंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें, ताकि जब भी हम कोई न्यू वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों ये सस्पेंशन मेनली बच्चों में यूज किया जाता है जिन्हें सर्दी, खांसी, जुखाम इत्यादि लक्षण होते हैं। उस कंडीशन में हम इन्हें देते हैं। आइए देखते हैं इसे कौन सी कंपनी बनाती है। तो कंपनी लाइफ केयर फार्मा कंपनी है जो इसे मैन्युफैक्चरिंग करती है। इसके प्राइस जो आप देख रहे हैं, इसके प्राइस लिखे हैं 65 रुपीज़। आपको किसी भी मेडिकल शॉप पे 65 रुपीज़ में आसानी से आपको मिल जाएगा। इसकी डोज क्या होती है दोस्तों, हर एरिया में डॉक्टर अपने अकॉर्डिंग इसको प्राइस प्रिस्क्राइब करता है। अगर हम इसकी डोज की बात करें तो दोस्तों ये मेनली 1 साल से 5 साल तक के बच्चों में 2.5 ml से 4 ml दिन में प्रति 3 बार दिया जाता है। लेकिन दोस्तों आप लेने से पहले अपने किसी अच्छे डॉक्टर को दिखा के और उसकी सलाह से ही लें, आपके लिए बेहतर होगा। क्योंकि दोस्तों डॉक्टर बच्चे की बॉडी देखकर उसको डोज देता है, तो ये बेहतर होगा कि अपनी आप डॉक्टर की सलाह से लें, अच्छा रहेगा। दोस्तों आप देख रहे हैं ये जो लाल रंग की जो लाइन पूरी हुई है, ये इसी चीज़ का इंडिकेशन करती है कि आप जब भी कोई मेडिसिन लें तो अपनी डॉक्टर की सलाह से लें। क्योंकि दोस्तों इसके कई साइड इफ़ेक्ट देखने को मिले हैं। इसकी ओवरडोज लेने से वोमिटिंग, हार्ट अटैक, डायरिया इत्यादि लक्षण आपको देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों जब भी आप लें तो अपनी डॉक्टर की सलाह से लें, बेहतर होगा। ठीक है दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।